हेलो एवरीवन वेलकम टू माय चैनल। सो एबे जो वर्षा पाग होची चलंतु आज आम बनैबा बहुत सारा घरे बनैबा स्नैक्स। कौन मैदा यूज करवानी आम हेल्दी स्नैक्स अटारे बनैबा। अटारे टिके लुण कला जीरा दी पकेबे आउ टिके रिफाइन तेल कि घी पकईकि एमती खास्ता पाग करदेवे। तर अल्प अल्प पानी देकी चकड़ी देवे। चकड़ी देला पर एमती डो बनीज डोटा को किस समय अध घंटा पाखापाखि रेस्ट करिया देवे। ये है मैदा आउ पानी आउ तेल मिसेकी गोटे पेस्ट करी यहाँ जॉइंट करिया को आम बनला स्नैक्स। तो फास्ट एमती रुटी भाया करदे तापर टे हल्का तेल एमती स्प्रेड करदे। आप हाथ भी चाहिए स्प्रेड करेंगे बेसी भलसे हम। जेहतु मुझे चामचटा यूज करी तो मुझे चामच हिं करदे एमती रोल करदे। आपर मैदा चाहिए छिटकई पारे ना जेहतु मैदा यूज करवानी कि छिटकिया दरकार नहीं एमती रोल करदे बास। रोल कर सारा पर अटारे बुड़े जमी नॉर्मल रुटी करती पुणी आम गोटे रुटी सेप्र पुणी बेलदेव। आर छोट खोलटे ने आ खोल हो कि लंबा लंबा आप जमती सेप्रे चाहिए बनवा को आपणकर स्नैक्स मुझे खोल गोल गोल बन लंबा लंबा काटिकिना भी बनई पारे। आपको एमती बहुत सारा आम बनईदे आम उठेबा जो सेप्रे इच्छा हम हाफ सर्कल फुल सर्कल को भी सेप आप चाहिए दे पारे एमती बनईकी। तो एमती बहुत सारा मुझे बनई ये कटु नाला तो ये देख आउ थे गोल कर दूसरी ताकि कटिज सहजरे। ये आमर बाहर जी भी बाहर ये गोटे स्पून रे हो कि छुरी हो एमती कट मारिदेवे ताकि सेटा पूरी भाया न फुलिकी से पाम्पड़ी भाया क्रंची क्रंची हम। कहीं पूरी भाया फुलीगले पुणी से नरम हो कि क्रंची क्रंची हाँपे गोटे गोटे होल करदे गोटे गोटे कट मारिदेवे। तेल आमर गरम हो जाए बेसी तेल ए बेसी फ्राए करने दरकार नहीं। हल्का ठंडा तेल नॉर्मल मीडियम पूरा पूरा आंचर पूरा कम आंचर ही छाणवे। जो देखिए टे गोल्डन ब्राउन हो जाए आउ टे पर आप सिम को बढ़े पारे गैस टे बढ़ेबे ताकि टे गोल्डन ब्राउन आसो। जिते फ्राए करेंगे पूरा सबुठ कम आंचर ही भाजबे आपको फ्राए करेंगे। आदरा कौन ना क्रिप्सी हम। आ जो कट लगे आम ए गोटे गोटे छुरी से आ फुलबनी न फुलिकी सी तार एमती गोल गोल सेप्र फ्लाट फ्लाट निमकी टाइप हम। ये आमर एम टे गैस फ्लेम को बढ़ईदबा आ बढ़ईदेला एमती गोल्डन ब्राउन हो। आप थे अटा चकड़ी बहुत सारा आइटम ए बनई पारे एमती राउंड राउंड सेप्र बनई पारे ना लंबा लंबा भी काटिकी बनई पारे फिंगर चिप्स भाया। ये है मुझे राउंड राउंड बनई आ लंबा लंबा भी काटिकी बनई देखिए मैं आगु वीडियो अपलोड करी मो चैनल रे आप देखिपारे। आ ये है बनैबा को आमर पूरा नड़िया पूरा देखिए आम निमकी बनैबा गोटे अटार ही बनैबा एमती ये मैदा आउ पानी तेल जो घोल करी तार लगेदेवे गोटे पर गोटे रुटी को एमती लगेदेवे। हाथ में आप स्प्रेड करेंगे गोटे पर लगेला गोटे पर गोटे गोटे ता ऊपर आ गोटे रुटी आप रखिदेवे। तापर आपको आम तीन टा कि चार्टा रुटी तीन टा रुटी मुझे करके रखी तेल टे मारिदेवे। तापर मैदार पेस्ट करते नहीं ये करदे लास्ट तीन टा रुटी आपको रोल करदे। एमती रुटीटा को लेयर तेल मैदा मार द्वारा से क्रिप्सी हम। सेटा ही गोटे रिजन जो रोल करवा आम लगे गोटे पर गोटे। तापर आपको एमती छुरी रे 3 पीस कि 4 पीस करी काटिदेवे। आपण जी लंबा जी बड़ रुटी करेंगे भितरटा एमती लेयर होता आम एमती प्रेस करके पुणी रुटी जमी सेप करती आम सेमती रुटी सेप करदे। तार 4 भाग में आम छुरी एमती डिवाइड करदे 4 पीस करदे। ये समोसा टाइप जमी करती सेमती गोटे ओडिशा गोटे मिले आप खाई बेकरी मानक कि नड़िया पूरा दिखाई समोसा टाइप मैदार होता है कि अटा ये नड़िया कोरा आप सुखा नड़िया भी नहीं पारे। साउथ इंडिया मिले गोला कहती ना नॉर्मल नड़िया को चीनी पकई भाजिक टिके भी नहीं जापारे। आपको आम नड़िया को ऊपर से पूरा देदेबा स्टफिंग ताकू तेल मारिक टिके बंद करदेबा। ये फास्ट आमर टिके तेढ़ा मेढ़ा हो गला भलसे बनलानी
କିନ୍ତୁ ଫିର୍ ବି ତାକୁ ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କରିଦେଲି ଆଉ। ଏଠି ତାକୁ ଦାବି ଦେବେ, ନହେଲେ ପାଣି କି ତେଲ ଦେଇଦେଲେ ବି ସେ ଚିପକି ଯିବ। ଯେହେତୁ ଏଇଟା ମୋର ଭଲସେ ଫିଲିଂଟା ଅଧିକ ହେଇଯାଇଥିଲା, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ତାକୁ ଓଲଟେଇକି ଆଉ ଥରେ ଭଲସେ ଚାପିଦେଲି, ଆଉ ଟିକେ ତେଲ ବି ଦେଇଦେଲି, ଦେଖି ସେ ନଡ଼ିଆ ପୁରଟା ବାହାରିବନି। ଅଲଗା ଅଲଗା ସେପ୍ର ଆପଣ ବନେଇ ପାରିବେ, ଆପଣଙ୍କୁ ଯେଉଁ ସେପ୍ର ଆସୁଥିବ। ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ଏମିତି ଏଠି ଟିକେ କମ୍ ଫିଲିଂ ଦେଇଛି ତ ଏଥିପାଇଁ ସେଠି ଏତେ ଓଭର ସ୍ପ୍ରେଡ୍ ହେଉନି। ତ ଏମିତି ଇଏରେ ଆମେ ତା ଜଏଣ୍ଟରେ ଆମେ ଲଗେଇଦେବା ତେଲ, କି ପାଣି ବି ଲଗେଇଦେଲେ ବି ହେବ, କିନ୍ତୁ ତେଲଟା ଲଗେଇଲେ ବେଶୀ ଭଲ ଚିପକେ। ମଇଦା ହେଇଥିଲେ ପାଣି ଚିପକି ଯାଇଥାନ୍ତା। ଆମେ ତେଲରେ ଛାଣିଦେବା। ଆପଣ ଯେଉଁ ମଇଦା ଘୋଳ ବନେଇଥିବେ ତାକୁ ବି ଦେଇପାରିବେ ଏଥିରେ। ଇଏ ଗୋଟେ ଅଜବ ପ୍ରକାର ସେପ୍ ହେଇଯାଇଛି, କାରଣ ରୁଟିଟା ମୋର ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୋଲ ହେଇନଥିଲା, ସେଥିପାଇଁ ଇଏ ଗୋଟେ କ'ଣ ସେପ୍ ହେରା ଜଣା ନାହିଁ ମୋତେ। ଏମିତି ଆପଣ ଘରେ ଆରାମସେ, ଯେଉଁ ବର୍ଷା ହେଉଛି, ବର୍ଷାରେ ଆଉ କିଛି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଖାଇବାକୁ ଇଚ୍ଛା ହେଉନି। ବର୍ଷାରେ ହୋମମେଡ଼୍ ଆଉ ବାହାର ଖାଇବାକୁ ବି ହେଲେ ଆଜିକାଲି ସବୁ ବାହାରେ ତ ଖାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ, କିନ୍ତୁ ଘରେ କିଛି ଗୋଟେ ସ୍ନାକ୍ସ, ଇଭିନିଂ ସ୍ନାକ୍ସ ବନେଇବାକୁ କି ଇଚ୍ଛା ହେଲେ ଖାଇବାକୁ ଆମେ ବନେଇ ପାରିବେ। ଏଇଟା ମୁଁ ଅଲଗା ଟାଇପ୍ର ଟିକେ ଅଲଗା ସେପ୍ ଦେଇଥିଲି ସେଗୁଡ଼ା ଠାରୁ। ଇଏ ହେଇଗଲା, ଆକୁ ବି ସେମିତି ପୁରା କମ୍ ଆଞ୍ଚରେ ହିଁ ଛାଣିବେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଗୋଲ ସେପ୍ ହେଇଗଲା, ସେ ଲମ୍ବା ସେପ୍ ହେଇପାରିଲାନି। ଅଲଗା ଅଲଗା ସେପ୍ ମନ ଇଚ୍ଛା ସେପ୍ ଆପଣ ଦେଇପାରିବେ। ଯେଉଁ ସେପ୍ ଇଚ୍ଛା, ଯେଉଁ ସେପ୍ ହେଇ ଆପଣଙ୍କୁ ଆସିଲା, ମୋତେ ଏମିତି ଯେଉଁ ସେପ୍ ଆଇଲା ମୁଁ ସେଇଆ ହିଁ ଦେଇଛି। ଆଉ ସବୁ ସେପ୍ ମୋତେ ଆସିବ ବୋଲି ମାନେ ନାହିଁ, ପରଫେକ୍ଟ ହେବ ବୋଲି କିଛି ମାନେ ନାହିଁ। ଯେଉଁ ସେପ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଇଚ୍ଛା ହେଲା ସେଇ ସେପ୍ରେ ଦେବେ। ଇଏ ଆମର ଚା ସାଙ୍ଗରେ ରେଡ଼ି, ନଡ଼ିଆ ପୁର ବାଲା ନିମକି, ଗୋଲ ଗୋଲ ନିମକି ଆଉ ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା ଫିଙ୍ଗର ଚିପ୍ସ। ଚା ସାଙ୍ଗରେ ଏନ୍ଜୟ କରନ୍ତୁ, ଘରେ ବନାନ୍ତୁ। ଆଉ ଯିଏ ବି ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଭିଡ଼ିଓ, ଲାଇକ୍ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକି ଯାଆନ୍ତୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କସ୍ ଫର୍ ୱାଚିଂ।